अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं माय यूट्यूब चैनल नेवी नेक्स। और आज की मेरी टॉपिक है CG125 CBR का पिछला व्हील कैसे फिटिंग करें, यानी पिछला स्पॉकेट कैसे फिटिंग करें। इसी वीडियो में आपको बताएंगे कि कौन कौन से टूल्स इस्तेमाल होते हैं और फिटिंग करने का तरीक़ेकार है क्या। स्टेप बाय स्टेप आपको बताएंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना भूलें, ताकि हर आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो हम चलते हैं वीडियो की तरफ। ये देखें, ये पिछला व्हील है और ये कहलाती है व्हील डिस्टेंस पीस, यानी भोंगली होती है इसके बीच में। ये इसके ऊपर हमने रख दी। अभी हम व्हील लगाएंगे। व्हील बिठाने के बाद हम लगाएंगे व्हील एक्सल। ये देखें, व्हील एक्सल हमने इसकी फिटिंग कर दी। ये देखिए, ये आपको दिखा रहा है कि इसमें बैलेंस रॉड नहीं होती और ये यहाँ बैठती है इसके झूले के अंदर। उसके बाद हमने लगा देनी है ब्रेक रॉड। ब्रेक रॉड का जो बोल्ट होता है वो लगा होता है 14 mm का। उसके बाद आपने इसकी लगा देनी है चेन लॉक। पहले आपने इसकी करनी है सेटिंग को लूज, यानी ढीला, ताकि व्हील का बैलेंस जो है बिल्कुल आगे की तरफ जाए, यानी व्हील अभी बहुत पीछे की तरफ है। दोनों तरफ से इसका बैलेंस सीधा करना है। फिर आपने इसको हल्की सी चोट लगानी है ताकि व्हील आगे चला जाए। व्हील हमने तो इसका आगे कर दिया। उसके बाद हमने बिठा देना है इसका चेन लॉक। ये देखें, इसका एक छोटा सा वाई शेल है और एक ये सपोर्ट है, क्योंकि एक्सल थोड़ा बड़ी है इसीलिए। उसके बाद हम इसमें लगा देंगे बोल्ट। मैंने बताया था कि व्हील का बोल्ट है 19 mm का। उसके बाद आपने व्हील को करना है अच्छी तरीके एडजस्टमेंट, यानी दोनों तरफ से। ये आपको दिखा रहा है स्पेंदर 10 mm का। दोनों तरफ से सेटिंग बराबर रखनी है। व्हील बैलेंस भी और चेन का बैलेंस भी, इसमें दो सेटिंग होती है। एक कहलाती है व्हील बैलेंस और एक कहलाती है चेन सेटिंग्स।
दोनों हमने बराबर करनी है। व्हील का बैलेंस सम हो गया। अभी हम करेंगे चेन कवर फिटिंग। सबसे पहले चेन कवर फिटिंग करना चाहिए ऊपर वाला। चेन कवर का जो बेल्ट लगा होता है उसमें लगा हुआ है 11 mm का। अभी हम फिटिंग करेंगे आगे वाले बोल्ट। ये देखिए, इसके आगे प्लेट लगी हुई है, उसके नीचे से बोल्ट टाइट करेंगे। ठीक है, ये चेन कर हमने बिठा लिया। उसके बाद चेन चेक करना है व्हील घुमा के इस तरह कि चेन टाइट तो नहीं है। चेन टाइट अगर होगी तो व्हील जाम होगा। चेन बिल्कुल नॉर्मल रखनी है, ना टाइट रखनी है और ना ही लूज़ रखनी है। उसके बाद आपने जो व्हील वाला बोल्ट है टाइट कर देना। ये आपको दिखा रहा है स्पिनर 19 mm का। व्हील वाला बोल्ट जो है टाइट करना है थोड़ा सा हेवी, क्योंकि ये बड़ी बाइक है इसलिए इसका थोड़ा सा हेवी टाइट करना चाहिए। इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए विज़िट करें माय यूट्यूब चैनल नेवी नेक्स्ट 4। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।